हेलो एवरीवन, इस वीडियो में रूबिक क्यूब की बॉटम लेयर को बनाना सीखेंगे। टॉप टू लेयर्स हम ऑलरेडी बना चुके हैं। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि टॉप फेस बना हुआ है, फर्स्ट लेयर भी बनी हुई है, यहाँ पर हमारी सेकेंड लेयर भी बनी हुई है। अब हमें थर्ड लेयर या लास्ट लेयर बनानी होगी। थर्ड लेयर को बनाने के लिए हम सबसे पहले इस क्यूब को उल्टा कर लेंगे और फिर 3 स्टेप हम यहाँ पे अपनाएंगे और हमारा रूबिक क्यूब बन जाएगा। पहले हम क्रॉस बनाएंगे बॉटम पे, उसके बाद एजेस बनाएंगे और उसके बाद कॉर्नर्स, उसके बाद एक फाइनल स्टेप है राइट हैंड स्टेप, उसे यूज करेंगे। तो सबसे पहले क्रॉस बनाएंगे। क्रॉस बनाने का मतलब जैसे कि हमने टॉप लेयर को बनाने के लिए क्या किया था, वहाँ पे पहले टॉप फेस पे क्रॉस बनाया था, उसी तरीके बॉटम पे भी हम क्रॉस बनाएंगे। मतलब एक ही कलर के क्यूब से एक क्रॉस बनता हुआ हमें दिखना चाहिए। अब यहाँ पे कोई भी कंडीशन हो सकती है। यहाँ पे हो सकता है केवल एक ग्रीन कलर होता, या हो सकता है यहाँ पर जैसे कि ये कंडीशन यहाँ पे है, एक उल्टा एल हमें दिख रहा है, मतलब इस पोजीशन पे ही रखना होगा। या फिर यहाँ पे भी अगर एक ग्रीन कलर का होता तो फिर एक सीधी एक लाइन भी मिल सकती थी। तो तीनों में से कोई भी एक पोजीशन हो सकती थी। अब यहाँ पे हमारे पास ये पोजीशन मिल रही है, मतलब ये उल्टा एल वाली पोजीशन हमारे पास है। तो कोई भी कंडीशन हो हमें यही एल्गोरिदम यूज करना है, FRU R डैश U डैश F डैश। जो डैश वाला है मतलब जो डायरेक्शन F की है उससे अपोजिट डायरेक्शन में, मतलब F की अगर क्लॉकवाइज है तो F डैश की एंटी क्लॉकवाइज फेस को हमें रोटेट करना होगा। तो एल्गोरिदम अपनाते हैं। यहाँ पे ये वाली सेकेंड मिडिल पोजीशन हमें मिल रही है, यानी कि उल्टा एल मिल रहा है। F R U R डैश U डैश F डैश। तो यहाँ पे अब हमें क्या मिल गई, एक लाइन मिल गई, मतलब थर्ड पोजीशन मिल गई, एक लाइन मिल गई। चाहे इसको इस तरह से रख सकते हैं या फिर इसे इस तरह से रख सकते हैं, कोई भी पोजीशन रख सकते हैं। चलो इस तरह से रख लेते हैं। फिर F R U R डैश U डैश एंड F डैश। अब यहाँ पे हमें देखो क्रॉस मिल जाएगा। जैसे ही कि इसके बाद हमें, मतलब अगर डॉट होता तो ये पोजीशन मिलती, उसके बाद इससे ये पोजीशन मिलती है और इसके बाद डायरेक्टली हमें एक क्रॉस मिल जाता है। मतलब देखो यहाँ पे एक क्रॉस मिल गया है कि नहीं, यहाँ पे मिल चुका है। अब हमें क्या करना होगा, एजेस भी बनानी होंगी। मतलब फर्स्ट स्टेप हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हमें एजेस बनानी होंगी। एजेस का मतलब ये वाली फेसेस। फॉर्चुनेटली यहाँ पे बना हुआ है डार्क येलो से, यहाँ पे भी बना हुआ है। यहाँ पे हमें बनाना होगा यहाँ पे लाइट येलो से, और यहाँ पे ये इस कलर को यहाँ पे वाइट कलर आना चाहिए, तब जो है एजेस हमारी कंप्लीट हो जाएंगी। जैसे इस तरह से यहाँ पे डार्क येलो से एजेस कंप्लीटेड है, लेकिन अदर टू फेसेस में भी हमें यही पोजीशन लानी होगी। तो देखो हमारे पास या तो ये कंडीशन होगी या तो ये कंडीशन होगी। कहने का मतलब ये हुआ कि यहाँ पे बैक साइड में ब्लू कलर का ये एज बनी हुई है और राइट साइड में भी एज बनी हुई है, फ्रंट साइड में और लेफ्ट साइड में एज नहीं बनी हुई है। तो इस पोजीशन पे रखना होगा। चाहे अगर इस तरह से होता, मतलब बैक साइड का ये एज बनी होती और ये वाली एज बनी होती, तो हमें इस पोजीशन पे रखना होता। फॉर्चुनेटली यहाँ पे इस स्टेप के बाद हमें नेक्स्ट स्टेप ऑलरेडी बना हुआ मिला हुआ है, मतलब ये कंडीशन, ये पोजीशन और ये पोजीशन। तो इस तरह से हमें इस तरह से क्यूब को रखना होगा। एल्गोरिदम लगाएंगे R U R डैश U R U स्क्वायर का मतलब 2 बार U, उसके बाद R डैश। अब देखो यहाँ पर एजेस मैच करो। यहाँ पे क्या है, यहाँ पर ये 2 वाइट कलर के मिल चुके हैं, यहाँ पे ये भी एज बनी हुई है, यहाँ पे ये भी एज, तो इस और साथ में क्रॉस भी बना हुआ है। मतलब क्रॉस के साथ अब हमारा सेकेंड स्टेप भी कंप्लीट हो चुका है, मतलब क्रॉस भी बन चुका है, एजेस भी बन चुकी हैं। अब हमारा थर्ड स्टेप या फाइनल स्टेप की ओर हम बढ़ने वाले हैं, दैट इज कॉर्नर्स को अब हमें बनाना होगा। मतलब कॉर्नर्स का मतलब ये 4 क्यूब्स हैं हमारे पास कॉर्नर्स के, तो उन्हें हमें बनाना होगा। मतलब बनाने का मतलब यहाँ पे क्या है, चाहे ट्विस्टेड फॉर्म पे हो बट हमें उन्हें सही कलर में अरेंज करना होगा। इट मीन्स दैट कि अगर यहाँ पे टॉप बॉटम पे क्या है, या टॉप पे यहाँ पर ग्रीन कलर का है, यहाँ पे ग्रीन कलर, तो यहाँ पे चलो ठीक है, यहाँ पे वाइट होना चाहिए और यहाँ पर डार्क येलो की जगह लाइट येलो होना चाहिए। उसी तरीके से ये जो पीस होना चाहिए वो ग्रीन तो ऑलरेडी है, डार्क येलो होना चाहिए लाइट येलो की जगह, और वाइट की जगह ब्लू होना चाहिए।
तो ये कोई भी पोजीशन यहाँ पे देखो, ये वाला भी सही फॉर्म पे नहीं है। तो हमें कॉर्नर्स बनाने हैं। कोई भी पोजीशन ऐसे पकड़ी, उसके बाद एल यू आर यू डैश एल डैश यू आर डैश। यहाँ पे देखो, अब एजेस को मैच करो, ये डार्क येलो, उसके बाद ये एजेस तो मैच्ड हैं। उसके बाद क्या ये कॉर्नर्स बने क्या? तो देखो ये ब्लू है और ये डार्क येलो है, तो यहाँ पे ये भी, लेकिन ये लाइट येलो है। तो ये वाला देखो अब ग्रीन, ये वाला भी नहीं बना हुआ है, इसको ग्रीन, तो ये वाला कॉर्नर बना हुआ है। तो अब हमें एक कॉर्नर ऐसा मिल गया है जो कि ऑल्दो दिस इज इन ट्विस्टेड फॉर्म, मतलब ये ग्रीन यहाँ पे होना चाहिए, डार्क येलो यहाँ पे होना चाहिए और वाइट वाला यहाँ पे होना चाहिए, बट ये जो है ये ट्विस्टेड फॉर्म पर है, बट ये कलर का अरेंजमेंट इसकी सही पोजीशन पे है। तो अगर ऐसी कंडीशन मिल जाती है तो जो सही पोजीशन पे कॉर्नर जो मिला हुआ है उसको इस पोजीशन पे रखेंगे राइट साइड में, और ये वाला एल्गोरिदम अपनाएंगे। ये वाला एल्गोरिदम तब तक लगाएंगे जब तक कि सारे कॉर्नर्स के कलर्स सही फॉर्म पे अरेंज ना हो जाए। अप्लाई करते हैं, एल यू आर यू डैश एल डैश यू डैश इधर साइड, ठीक है। उसके बाद देखो, अब यहाँ पे देखो, जैसे ही ये एल्गोरिदम अपनाया उसके बाद जो एजेज हैं उन्हें मैच कर देंगे। तो ये एजेज मैच हो गई। अब देखो सारे क्या कॉर्नर्स मैच हुए कलर से, तो यहाँ पे ये वाला तो सही जगह पे है, ये वाला भी सही जगह पे है, ये वाला देखो ग्रीन यहाँ पे, तो ये भी सही जगह पे है, ये वाला भी सही जगह पे है। अब कॉर्नर्स हमारे सही पोजीशन पे आ गए हैं, मतलब उनकी कलर्स का अरेंजमेंट सही हो चुका है, ऑल्दो दे आर इन ट्विस्टेड फॉर्म, मतलब वो ट्विस्टेड फॉर्म पे हैं बट उनका कलर जो है वो सही पोजीशन पे है। तो अब हमें यहाँ पे फाइनल स्टेप की ओर मूव करना होगा जब कॉर्नर्स हमारे सही कलर पे बन जाएं, ऑल्दो दे आर इन ट्विस्टेड फॉर्म। तो फाइनल स्टेप क्या है? आर यू आर डैश यू डैश। जो क्यूब है हमारा कुछ इस तरह से दिखेगा, ये इस पोजीशन पे जो क्यूब है इसे 180 डिग्री रोटेट कर देंगे, और जो जिस फेस को हमें बनाना है या जिस लेयर को बनाना है वो बॉटम पे हो गया। अब जैसे ये वाला हमें टुकड़ा बनाना है या ये क्यूब बनाना है या ये कॉर्नर में ट्विस्टेड फॉर्म पे है, तो इसे जैसे ये येलो है तो इसको इधर लाना होगा, ग्रीन है तो ये यहाँ पे होना चाहिए, ये ब्लू है तो यहाँ पे होना चाहिए, तो इसको सही पोजीशन पे लाते हैं। कुछ नहीं करना है, आर यू आर डैश यू डैश, मतलब आर यू आर डैश यू डैश, और तब तक करना है जब तक कि ये कॉर्नर जो है सही पोजीशन पे ना आ जाए। आर यू आर डैश यू डैश, उसके बाद आर यू आर डैश यू डैश, आर यू आर डैश यू डैश। तो देखो ये सही पोजीशन पे आ चुका है, ब्लू अपनी जगह पे, ग्रीन नीचे, और ये भी सही पोजीशन पे आ गया। अब जो दूसरा वाला कॉर्नर है उसे पोजीशन यही रहेगी, बस बॉटम लेयर को हमें इस पोजीशन पे करना होगा, मतलब ये जो इसे हमें बनाना है, मतलब ग्रीन वाले को इधर आना होगा, येलो वाले को इधर। यही फॉर्मूला लगाएंगे, आर यू आर डैश यू डैश, आर यू आर डैश यू डैश, आर यू आर डैश यू डैश, आर यू आर डैश यू डैश। देखो यहाँ पे ये बन चुका है। उसके बाद अब ये इसे इधर ले आओ, आर यू आर डैश यू डैश, आर यू आर डैश यू डैश, ये भी बन चुका है। इसे लाना होगा, आर यू आर डैश यू डैश, आर यू आर डैश यू डैश। फाइनली हमारा रूबिक क्यूब जो है बन चुका है।
तो ये था कुछ थर्ड लेयर को बनाने का एल्गोरिथम, जिसमें हमने सबसे पहले क्रॉस बनाया, उसके बाद एजेज, उसके बाद कॉर्नर्स, और उसके बाद फाइनल स्टेप पे आ गए। जब हमारे कॉर्नर्स का कलर सही क्रम पे आ गया है, उसके बाद हम फाइनल स्टेप में जो ट्विस्टेड फॉर्म पे थे उन्हें अनट्विस्टेड फॉर्म या सही क्रम पे, सही पोजीशन पे उन्हें लगाते हैं।